नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में जहां पर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हमें खांसी क्यों और कैसे आती है। आइए हमेशा की तरह बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। ये कैसे आता है जानने से पहले हम बात करते हैं कि ये क्यों आता है। खांसी हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करने का एक तरीका है। जब डस्ट, माइक्रोब या और भी कोई चीज हमारे श्वास नली में जाती है तो हम खांसी के जरिए उसे अपने शरीर से बाहर निकालते हैं। खांसी दो तरह की होती है, एक वेट और एक ड्राई। खांसी किसी भी वजह से हो सकती है, जैसे कि कॉमन कोल्ड, फ्लू, एलर्जीज, स्मोकिंग एक्सेट्रा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि खांसी कैसे आती है। जब हमारे ब्रीथिंग पैसेज में किसी तरह की कोई इरिटेशन होती है तो जो ब्रेन है वो सीधे खांसी के लिए रिस्पॉन्स करता है, और जब हमारा ब्रेन ऐसा डिसीजन ले लेता है तो हम बहुत ज्यादा गहरा सांस लेते हैं और जिसकी वजह से हमारा जो लंग्स है वो एयर से भर जाता है। सेकेंड स्टेप में जो एपिग्लोटिस होता है वो विंड पाइप को बंद कर देता है ताकि हवा जो लंग्स से बाहर न जा पाए। थर्ड स्टेप में रिब और एब्डोमिनल मसल्स जो होता है वो लंग्स को एकदम कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से लंग्स के अंदर एकदम प्रेशर बन जाता है। लेकिन विंड पाइप के बंद होने की वजह से ये जो एयर है वो लंग्स के बाहर नहीं जा पाता, जिसके वजह से अंदर ही अंदर प्रेशर बढ़ता जाता है। और सबसे लास्ट प्रोसेस में जो एपिग्लोटिस है वो विंड पाइप को खोल देता है, जिसकी वजह से जो अंदर का एयर है वो एकदम प्रेशर के साथ बाहर आता है और जिसे हम लोग खांसी कहते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो में कोई कमी नजर आई हो तो प्लीज उसे कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।